Adnan Farooq here, adnanfarooq.com, and as always, I have brought you some content that is going to be really useful for you. I am pretty sure that this information is going to benefit you because, let's face it, jo aajkal ka jo season chal raha hai, usme we all need as much knowledge as we can because jab knowledge aati hai, to frustration aur chaos aur stress kam ho jata hai. But before I start, I need to know if you can hear me loud and clear. Therefore, please, if you can hear me, if you're watching this, let me know in the comments. Aapko meri awaaz aa rahi hai? If you can hear me loud and clear, so I can get started. Ji guys, please mention in the comments. Let me know if you can hear me loud and clear, so we can get the technical stuff out of the way. Guys, if you can hear me, please let me know. If you can hear me loud and clear, ताकि मैं बात को आगे चला सकूं. Okay, so thank you for the confirmation. I appreciate that. So बात शुरू करने से पहले a topic का मैं आपको बताता चलूं. Today I am going to share in this really short video the one big secret. If you have tried everything but you failed, you haven't succeeded, then if you try this one technique, then it will move the needle. Aapka jo weight loss phasa hua hai, wo kaam chalna shuru ho jayega. I'm pretty sure of it. Okay. But before I do that, some basics that we need to get out of the way. Ek to ye ke jis approach se main aapko ye sari guidance de raha hu na, that comes from functional medicine, which is different from ये जो फिटनेस ट्रेनर्स की और न्यूट्रिशनिस्ट की ट्रेनिंग होती है. फंक्शनल ट्रेनिंग, फंक्शनल मेडिसिन बेसिकली इज ए डिसिप्लिन ऑफ ट्रीटिंग द बॉडी विद प्राइमरली क्वालिटी न्यूट्रिशन, सम हर्ब्स, वाइटमिन्स एंड लाइफस्टाइल चेंज. तो इसके अंदर कोई दवाई कोई इस तरह का चक्कर नहीं होता. आई हैव बीन इन द फिटनेस इंडस्ट्री, मैंने तकरीबन 20 साल गुजारे, एंड ट्रस्ट मी दिस नॉलेज मेक्स सो मच सेंस बिकॉज वट दे आर सेइंग इज weight loss is not the problem. The problem is somewhere else. Basically, hum kya kar rahe hain? Unfortunately, the masses are treating weight loss. Jo weight gain hai, usko treat karne ki koshish kar rahe hain. Halanki problem kahin aur hai. So the disease was already there, aur uska result kya tha? Weight gain. So we go to the root cause. So main zyada time aapka nahi lunga, but just know that whatever you're doing, if it's not making sense, you need to make changes. Number one. Number two, when we talk about weight loss, at least जब आप अदनान के साथ बात करेंगे, अदनान आपके साथ सिर्फ healthy weight loss की बात करेगा. I am not into the kind of weight loss जिसमें आपका skin, बाल, sanity, mood, sleep, ये सब चीजें destroy जाती हैं. I am not interested in that kind of weight loss. और आजकल unfortunately, because of the wedding season, a lot of people are posting the kind of information ki ji maine ek mahine mein 10 kg lose kar liya and all that kind of ridiculous stuff. I don't know guys, if it makes sense to you, please go ahead, but I can give you almost with certainty with this experience. Aap dekh rahe hain ki baal maine chitte kiye hain is kaam mein, ki the ye jo aapne tezi lagayi thi iske andar, this is going to bite you back. जैसे ही आपका दिसंबर खत्म होएगा ना, और जनवरी के अंदर जो एनर्जी खत्म होनी शुरू हो जाती है और ये खत्म होएगी, तो ये वेट वापस आएगा. वो उसकी तरह यू नो वी यूजली से इट कम्स बैक विद अ वेंजेंस, बदला लेगा आपका मेटाबॉलिज्म आपसे, क्योंकि वो इतना स्लो हो चुका होगा बिकॉज ऑफ व्हाट यू हैव डन टू इट. सो वी वॉन्ट टू व्हाट वी वॉन्ट टू डू इज फोकस ऑन हेल्थी वेट लॉस, नॉट अनहेल्थी वेट लॉस. ठीक है जी. सो आप बिजी हैं, आप वर्कआउट कर रहे हैं, आप डाइट कर रहे हैं, एंड आई एम अस्यूमिंग थिंग्स वर वर्किंग फॉर यू एंड देर नॉट वर्किंग फॉर यू नाउ. सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूंगा कि व्हाट इज द एक्चुअल प्रॉब्लम, व्हाई डज इट हैपन कि वेट अच्छा भला चलते चलते एकदम स्टक हो जाता है. उसकी वजह यह होती है कि आपका मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है. हम इसको अपनी लैंग्वेज में कहते हैं डाउन रेगुलेशन, विच सिंपली मीन्स दैट बिकॉज योर बॉडी was treated in such a way because of the nutritional deficiencies, because of this, that, the other. I don't want to go into detail because baat bahut lambi ho jayegi. Metabolism apne aap ko readjust kar leta hai, slow hona shuru ho jata hai, jiski wajah se aap jitni aap exercise badhate jaye, duration, intensity, frequency badhate jaye,
डाइट 1500 से 1300 से 1200 से 1100 पे लेके आते जाएं, आपको फिर भी रिजल्ट नहीं मिलेगा, बिकॉज एज यू आर ब्रिंगिंग ऑन मोर एंड मोर पेन टू योर बॉडी, टू योर मेटाबॉलिज्म इज इक्वली रिस्पॉन्डिंग बैक. वो आप उससे पंगा ले रहे हैं, वो वापस आपको जवाब दे रहा है कि इफ यू गोना डू दिस आई एम गोइंग टू गेट स्लोअर एंड स्लोअर एंड स्लोअर. और जब मेटाबॉलिज्म स्लो होता है तो द वन थिंग दैट इज श्योर इज वेट रीगेन. सो वी डोंट वॉन्ट टू गो देयर. सो आज की जो सिचुएशन है ये वेडिंग सीजन की, इसको मैं सामने रख के आपको एक टिप देना चाह रहा हूं, एंड दैट टिप इज ईट ओनली व्हेन हंग्री इन द टमी. Eat only when hungry in the tummy. You want to write these things down because जब आप उनको review करोगे ना तब आपको practically sense बनेगी, otherwise सुनने से काम नहीं बनेगा. Now hunger, भूख का लगना, ये भी दो तरह की होती है, ये भी note कर लीजिए. Hunger usually is felt in the brain, you know, and that is usually a trigger. Okay, for example, आप देखते हैं कि you know if normally you have dinner let's say at 8 p.m. or you have lunch at 1:30 p.m. तो आपने नोट किया होगा कि जैसे ही वो टाइम आता है तो आपको भूख लगनी शुरू हो जाती है उसके इर्द गिर्द. दैट इज नॉट ट्रू हंगर. सो वी नीड टू फर्स्ट डिफ्रेंशिएट व्हाट ट्रू हंगर रियली मींस, बिकॉज जब आप उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तब आपकी अप्रोच ठीक होगी, अदरवाइज इट विल बी इनकरेक्ट. फॉर मोस्ट पीपल एंड आई हैव सीन दिस इन माई प्रैक्टिस अ लॉट ऑफ टाइम्स, पीपल विल थिंक और दे विल ट्राई टू कन्विंस देमसेल्व्स दे आर हंग्री बिकॉज टाइम हो गया. आपकी बॉडी का और आपके मेटाबॉलिज्म का कोई टाइम नहीं, कोई क्लॉक नहीं है. इट हैज इट्स ओन माइंड, इट वर्क्स इन इट्स ओन वे. सो अगर तो पेट में भूख नहीं लग रही, जो कि हमें साल में एक दफा ये पता लगता है, रमजान के महीने में हमें एक्चुअल पता लगता है कि भूख क्या होती है, जो वो पेट में भूख लगती है, दैट्स व्हेन यू नो के आई एम रियली रियली हंग्री. बाकी 11 महीने अगर आप यूजुअली देखें तो nobody, most people don't even know what this is because हर वक्त खा रहे होते हैं. So the first step is to identify भूख कहां पे लग रही है. दिमाग में लग रही है तो वो क्रेविंग है या वो हैबिट है, इट्स सम काइंड ऑफ अ ट्रिगर एंड इट हैज नथिंग टू डू विद योर बॉडी एक्चुअली वॉन्टिंग फूड एंड कैलोरीज. क्योंकि अगर आप इसको देख के, घड़ी को देख के, महफिल को देख के, टीवी को देख के खा रहे हैं तो देन यू आर नॉट गिविंग योर बॉडी द अपॉर्चुनिटी टू टैप इन टू स्टोर्ड फूड. दैट्स वॉट द इश्यू इज. कि जब आप अपनी बॉडी को ये आदत डालेंगे कि खाना पड़ा हुआ है जिस्म के अंदर, फैट स्टोर्स के अंबार लगे हुए हैं, देयर इज टन्स ऑफ फैट अवेलेबल इन द बॉडी, देयर इज टन्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स इन द बॉडी, देन व्हाई एम आई लुकिंग फॉर समथिंग एल्स. ठीक है, तो हंगर इन द टमी इज द फर्स्ट प्रैक्टिस. और ये सुनने में आपको सिंपलिस्टिक लग रहा होगा, बट व्हेन यू एक्चुअली पुट इट इनटू प्रैक्टिस इट टेक्स अ लिटिल बिट ऑफ गेटिंग यूज्ड टू. सो द फर्स्ट थिंग, आइडेंटिफाई इफ यू आर हंग्री इन द टमी और इफ यू आर हंग्री इन द ब्रेन. नेक्स्ट टाइम यू फील हंगर इन द टमी, यू कैन रिमेम्बर मी बाय सेइंग, हाँ अदनान ने कहा था कि जब तक पेट में भूख न लगे तब तक खाना नहीं है. राइट, सो हंगर इन द टमी आइडेंटिफाइड. अब जब ये पता लग गया तो फिर ये एस्टैब्लिश कर लें कि यू हैव अ 30-मिनट विंडो, कि उस 30 मिनट के अंदर जब आपको ये डिटेक्ट हो गया कि भूख लग गई है, देन यू मस्ट ईट योर स्नैक, वट एवर योर टाइमिंग इज. आई एम अज्यूमिंग कि आप ऑन द गो होंगे, यू मस्ट बी आउट एंड अबाउट, बिकॉज यूजली जो आजकल की इस सीजन की जो मूवमेंट है, दैट इज यू नो यू आर गोइंग अबाउट, यू आर शॉपिंग फॉर दिस, यू आर गोइंग आउट दिस दैट दी अदर. तो आप जो खाएंगे, द स्नैक दैट यू विल ईट इफ यू आर ऑन द गो, देन यू कैन हैव 4 to 5 आलमंड्स एंड 3 to 4 वॉलनट्स प्लस अ पीस ऑफ फ्रूट. दैट कैन बी अ परफेक्ट स्नैक जिसके अंदर थोड़ी सी प्रोटीन, थोड़े से कार्ब्स और थोड़े से फैट्स आ रहे हैं. इट्स लाइक अ कंप्लीट मील काइंड ऑफ स्नैक, मतलब छोटा है, इतना बड़ा मील नहीं है और ये ऑन द गो के लिए है. और ये इसलिए मैं सजेस्ट कर रहा हूं बिकॉज व्हेन यू आर आउट एंड अबाउट एंड यू थिंक कि मुझे भूख लगी है या नहीं लगी और आप अपने आप को रगड़ते जा रहे हैं, तो दैट हंगर विच वॉज गोइंग टू हेल्प यू इन बूस्टिंग योर मेटाबॉलिज्म एंड यूजिंग फैट स्टोर्स फॉर एनर्जी, वो उल्टा हो जाएगा काम. वो क्या होगा कि आपने भूख को लगाते रहे और एक पॉइंट आएगा द बॉडी इज गोइंग टू स्टार्ट टैपिंग इनटू लीन मसल टिश्यू एंड इट्स गोइंग टू स्टार्ट, इंस्टेड ऑफ बर्निंग फैट फॉर फ्यूल, इट इज गोइंग टू स्टार्ट बर्निंग योर स्टोर्ड
अमीनो एसिड्स द स्टोर्ड लीन मसल टिश्यू, सो वी डोंट वॉन्ट दैट. और ये पैटर्न, यू नो आई हैव सीन दिस पैटर्न वे टू मेनी टाइम्स फॉर यू टू गो डाउन दैट लेन अगेन. बिकॉज जब आप शादी के सीजन के अंदर अपने वेट लॉस को मैक्सिमाइज कर रहे हैं और अपनी एक्टिविटी को मैक्सिमाइज कर रहे हैं और अपनी इनटेक को मिनिमाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, दैट इज अ श्योर शॉट अप्रोच टूवर्ड्स वेट रीगेन, टूवर्ड्स वेट स्टक, टूवर्ड्स हेल्थ इश्यूज, टूवर्ड्स न्यूट्रिशनल डिफिशियंसीज एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. तो एक तरीकेकार है वेट लॉस का, उसको जब आप फॉलो करते हैं, व्हेन यू डू थिंग्स द राइट वे, देन द बॉडी रिवॉर्ड्स यू विद ऑप्टिमाइज्ड एनर्जी. यानी कि ये तरीकेकार कि जब आपको पता लगा कि मुझे भूख लग चुकी है और आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि भूख लग गई है और ये पेट में भूख लगी हुई है, देन एंड ओनली देन यू टेक अ स्नैक एंड यू डोंट इग्नोर दैट हंगर. ठीक है, सो दैट इज, दीज आर द क्रिटिकल पॉइंट्स. नाउ इफ आई सेड अनदर वे, कि जब आपको यू नो व्हेन यू आर टू बिजी और आपको यही नहीं पता कि मुझे भूख लगी हुई या नहीं लगी हुई, और आप सारा दिन गुजार के आते हैं और आप डिनर टेबल पे बैठते हैं एंड यू आर फीलिंग वेरी प्राउड ऑफ योर सेल्फ कि मैंने नाश्ता भी नहीं किया, मैंने दोपहर का खाना भी नहीं खाया, एंड आई हैव यू नो यू हैव योर फोन और उसके ऊपर लिखा हुआ है कि यू हैव डन अबाउट 8 to 10,000 स्टेप्स, और आप बड़े खुश हो रहे हैं और आप उसके ऊपर वर्कआउट कर रहे हैं, यू आर ऑन अ श्योर शॉर्ट पाथ टू डिस्ट्रॉइंग योर मेटाबोलिज्म. वो वेट लॉस में आप थोड़ी, वही बात है कि आप खुश तो हो रहे होंगे बट दैट इज नॉट गोइंग टू, दैट इज नॉट, विल नॉट बी सस्टेनेबल. सो प्लीज, ये जो मैं तरीका बता रहा हूं इसमें भी वेट लॉस होएगा, बट इसमें जो सही तरीके वाला वेट लॉस है जिसके अंदर मसल लॉस नहीं फैट लॉस होएगा, ये वो वाला वेट लॉस होएगा. इसके अंदर आपका स्किन लटकेगा नहीं, इसके अंदर आपका स्किन टाइट होएगा, इसके अंदर आपके बाल गिरेंगे नहीं, आपके बाल गिरने बंद हो जाएंगे. बिकॉज व्हाट यू विल डू इज यू विल फीड योर मेटाबॉलिज्म फूड एग्जैक्टली व्हेन इट इज नीडेड. ठीक है जी, सो दैट्स द बिग सीक्रेट. बट द फनी थिंग इज देयर इज नो सीक्रेट बिकॉज अ लॉट ऑफ थिंग्स इन द वेट लॉस इंडस्ट्री आर मेड टू फील सो फैंसी और देर प्रेजेंटेड टू बी सो फैंसी कि बंदा कहते हैं कि पता नहीं क्या हो रहा है. सो देर यू हैव इट, इट्स नॉट कॉम्प्लिकेटेड, इट्स नॉट टेक्निकल, इट्स जस्ट फीलिंग हंगर इन द टमी, स्टेइंग कनेक्टेड विद योर बॉडी एंड देन टेकिंग द राइट काइंड ऑफ एक्शन. ठीक है जी, एक बात तो ये है. दूसरी बात जो मैं आप लोगों से करना चाह रहा हूं, और आई थिंक दैट इज ऑल्सो प्रिटी क्रिटिकल, इज द एक्सरसाइज पार्ट. I don't know how much you know about what I say about exercise. I say exercise is supremely, extremely important, but it has its limitations. जब आप exercise को overdo करेंगे तो it will turn against you. How? Without getting into a lot of detail, know that exercise जब आप करते हैं एक उसकी window होती है, एक उसकी limit होती है. जब आप उस window को, उस limit को cross करते हैं तो जो हार्मोन्स एक्सरसाइज करने से प्रोड्यूस होते हैं वो बॉडी को ठीक करने के बजाय बॉडी को तोड़ना शुरू कर देते हैं, मेटाबॉलिज्म को तोड़ना शुरू कर देते हैं, लीन मसल मास को तोड़ना शुरू कर देते हैं, बॉडी को थकाना शुरू कर देते हैं, थायराइड को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं, एड्रीनल ग्लैंड्स को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं. सो इट इज रियली रियली इंपॉर्टेंट दैट यू अंडरस्टैंड दैट इट इज क्रिटिकल दैट यू डोंट ओवरस्टेप. और यूजली टेंडेंसी होती है. और अनदर, इफ यू नो, इफ आई से थिंग्स अ डिफरेंट वे, लेट्स से आपकी 11 महीने की जो वॉक के स्टेप्स हैं, बिकॉज एवरीबडी हैज दैट, यू नो फोन के अंदर आप एप्स आ चुकी हुई हैं, आपके स्टेप काउंट आ रहा होता है. सो लेट्स से आई टेक एन एग्जांपल, लेट्स से दैट योर स्टेप काउंट ऑन एवरेज, यू नो इन महीनों को निकाल के, लेट्स से इफ इट इज अबाउट, let's say 3,000 steps a day on average, and suddenly you have decided ke maine you know 15 december ki planning karni hai to main 8,000 steps karunga ya karungi, main 10,000 steps karunga. When you change things so abruptly, your body doesn't take it really well. So ek taraf aap exercise bhi kar rahe hain, apne steps bhi badha rahe hain, aur dusri taraf aap, aur teesri taraf aap apni डाइट को भी खींच रहे हैं. प्लीज गाइज, देर इज नो बेटर टाइम टू से दिस देन नाउ, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे, एट द एंड ऑफ द डे, वॉट
मैटर्स इज दैट यू डू थिंग्स द राइट वे. जब आप चीजों को खींचोगे, जबरदस्ती करोगे अपनी बॉडी के साथ, तो उसका रिजल्ट क्या होगा? फेलियर. यू मे नॉट सेंस दिस फेलियर नाउ, बट अ फ्यू वीक्स डाउन द रोड, एंड आई गारंटी दिस, अ फ्यू वीक्स डाउन द रोड यू विल फील द पेन एंड यू विल रिग्रेट कि मैंने ये क्यों किया. तो मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि रिजल्ट ऐसे भी आएगा वैसे भी आएगा, लेकिन सही तरीका क्या है कि जब आप सुबह उठें, आप अपना यू नो यू डू योर ब्रेकफास्ट. What kind of breakfast? I don't want to go into that because इस topic को हम बड़ा timely पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं. So you will stay connected with your body. हम इसको mindfulness कहते हैं. Staying connected के body के अंदर sensations क्या आ रही हैं? तो hunger की sensations, भूख की sensations जिस वक्त आए, you know that you have 30-minute window and if you're on the go, then you take the snack as I've mentioned. और अगर आप lunch कर रहे हैं then वो उसकी लंच की गाइडलाइंस कुछ और हैं, which means के you will have your meal as usual and you should be on your way. और दूसरी तरफ जब आप वॉक कर रहे हैं तो आप वॉक की पेस को ज्यादा करने की कोशिश ना करें, आप स्लो डाउन करें. इवन दो आपने पूरी मार्केट फिरनी है, डोंट स्पीड अप योर वॉक, डोंट ट्राई टू मैक्सिमाइज योर स्टेप्स. Because when you do this, I've just given you the explanation. तो जब आपने walk करनी है and you have to tour and you have to go around, जाहिर बात है you'll do all that exertion because that is required, because आपने shopping करनी, whatever that you need to do. But at the same time, you must be mindful that I'm not going to abuse my body into submission, into results. कि जी ज्यादा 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 calorie burning, calorie burning. This theory is it is being questioned. The caloric approach to weight loss is in question and it is being criticized in a lot of circles. I know functional medicine ke andar to ye disprove ho chuki hui hai, it has no relevance whatsoever. Fitness industry ke andar kya relevance iski chal rahi hai, wo unfortunately abhi time lagega, because you know we have still a lot of people who still think calories are calorie aur calories burn karne se hi sara kaam banta hai aur calories ko kam khane se hi sara kaam banta hai. I don't want to get into that, but take it from me as it is. So guys, as always, I hope this has made sense to you, and trust me, my goal here is to help you as much as possible. Main jab bhi live karta hu, mere माइंड में ये जो टॉपिक्स निकालता हूं, द गोल इज टू हेल्प यू इन वट एवर सिचुएशन यू आर इन, टू हेल्प यू विद योर फिटनेस गोल्स, विद योर हेल्थ गोल्स. तो बात यहां पे खत्म करेंगे. आई होप यू फाउंड दिस टॉपिक टू बी इंटरेस्टिंग. नाउ आई थिंक आई वांट टू जंप ऑन टू योर कॉमेंट्स एंड योर क्वेश्चंस इफ यू हैव एनी, एंड वी कैन ट्राई एंड आंसर दोज. सो सबसे पहले हीर पूछ रही है, Hi sir, these vitamins are only for 5 weeks or regular? I don't know. Heer kya puch rahi hai? Magnesium is available here with some combination. Heer, I think you are referring to our fast metabolism program. Uska aapko puchna hoega. You need to go to our support group, which is fast metabolism program ka jo support group hai. Wahan pe jaake aap agar aap question puchein, to they will answer you. The moderators will answer you. परीसा पूछ रही है, वाई डू वी फील शिवरिंग इन द बॉडी एंड इट गोज ओनली वेन वी ईट समथिंग स्वीट? गुड क्वेश्चन परीसा. दिस इज हैपनिंग बिकॉज ऑफ लो ब्लड शुगर. आपकी जो एक्टिविटी है दैट इज टू मच, और इट इज नॉट इन दैट इज नॉट इन लाइन विद हाउ मच यूर ईटिंग. बिकॉज यू नो आई टॉक टू अ लॉट ऑफ क्लाइंट्स, lot of patients as well, and the one thing jab bhi weight loss ki baat aati hai, tab aapke mind ke andar ye automatically ye baat deliver hui ki kam khana hai, kam khana hai, kam khana hai. We are a nation that is living on either too much of food or no food at all. Ya to itna fear hai khane ka ki hame pata hi nahi lagta, hum usko avoid kar rahe hote hain, aur jab hum khate hain to phir hum patiliyon ki patiliyan kha jate hain. So That is the reason. Your shivering इसलिए हो रही है because you are moving into, एक होते हैं low blood sugar के levels होते हैं, आप moderate to high blood sugar, low blood sugar के neighborhood में आ चुके हुए हैं. It is not advisable, it is not good. You need to fix your diet and you need to make the changes as I mentioned. So I hope this answers your question.
My BP is normal when this happens. Zaruri nahi ki ji BP bhi low ho. I don't know what the situation is, but it is quite sure that you are suffering from low blood sugar or ye jittery or ye jo symptom aap bayan karein, that is just simply low sugar aapka hua. So I hope this answers your question. I guess we don't have many questions here, so I guess we will wrap up this session. So 20 minutes, good time, and I thank you for giving me this this time of yours. I hope it's made sense. Jo aapne bhi sikha hai, please go and apply this from tomorrow morning. Put this into action, and trust me, if you do it the right way, if you do it the way we've discussed, it will make a difference. So guys, I hope this session has been good to you. I hope that you found it interesting. Please do let me know if you have any more questions. Yeah, aap koi aise topic ke bare mein discuss karna cha rahe hain, that questions, the answers you haven't been able to get answers to, we'll put it in our notes and we will talk about that. Aur iske saath saath hi hamare, you know, in Instagram ke upar bhi kuch questions aa rahe hain. I'm gonna talk about those as well. Okay. I guess we don't have any questions. So I guess then that's it, guys. So thank you very much for your time. We'll be in touch, and stay blessed. Take care of your health. Focus on healthy weight loss. Thank you.